एक लोमड़ी 2 दिन से भूखी थी। उसे कहीं भी खाने को कुछ नहीं मिला था। वह शहर के पास आ गई। अचानक क्या देखती है कि एक दरख्त पर एक कौआ बैठा है। उस कौए की चोंच में एक साबुत रोटी है। लोमड़ी के मुंह में पानी आ गया। उसने एक तरकीब सोची। वह कौए की तारीफ करने लगी। भाई कौए, तुम कितने खूबसूरत हो। तुम्हारे पंख कितने सुंदर हैं। तुम चाहे रावी में हो या झेलम में, तुम्हारा रंग एक जैसा ही रहता है। सच में तुम तो पक्षियों के राजा हो। तुम्हारा गाना बहुत मीठा है, बांसुरी से भी मीठा। दिल तुम्हारा गाना सुनने को तरस रहा है। जरा एक गाना गाकर सुनाओ। कौए ने जब अपनी इतनी तारीफ सुनी तो वह फूला नहीं समाया। उसने गाना गाने के लिए जैसे ही चोंच खोली, रोटी नीचे गिर पड़ी। लोमड़ी ने बड़े चाव से रोटी उठाकर खा ली। कौआ बस देखता ही रह गया।